नमस्कार दोस्तों, टिप्स एंड ट्रिक में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम है मोहित। दोस्तों, आज की ये वीडियो कोई टेक्निकल वीडियो नहीं है। इस वीडियो में मैं कोई यूट्यूब या फिर एडसेंस से रिलेटेड या फिर किसी भी मोबाइल या गैजेट्स के बारे में बात नहीं करने वाला हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करने वाला हूँ यदि आपके पास कोई कार है तो। दोस्तों, क्या हुआ था कि मैं 2 दिन पहले अपनी कार बाहर लेके गया था, लेकिन अचानक से मेरी कार का जो एसी है वो एक्स्ट्रा साउंड, एक्स्ट्रा नॉइज प्रोड्यूस करने लगा। तो यार मैं काफ़ी घबरा गया, क्योंकि मैंने अभी कुछ दिन पहले ही कार की सर्विस कराई थी। तो लेकिन उसके बावजूद एसी अपने आप कोई साउंड प्रोड्यूस करने लगा। मुझे कुछ भी उसके बारे में नहीं मालूम था। तो मैंने सोचा कि यार दोबारा से गैराज में जाना पड़ेगा, छुट्टी करनी पड़ेगी, और या किसी एसी मैकेनिक के पास जाऊंगा या फिर गैराज में जाऊंगा तो दोबारा से भैया पैसे लगेंगे। सीधी सी बात है, मतलब खर्चे में खर्चा हो गया। अभी कुछ दिन पहले सर्विस कराई थी, उसका खर्चा प्लस अब एसी में दिक्कत आ गई तो खर्चा। तो दोस्तों, मैं काफ़ी घबरा गया। जैसे मैं घर आया, घर आने के बाद मैंने यूट्यूब पे सर्च किया कि भाई ये साउंड क्यों आ रहा है। मैंने सीधा यूट्यूब पे लिखा कि भाई हमारा जो एसी है वो नॉइस प्रोड्यूस कर रहा है। तो वहाँ पे काफ़ी सारी वीडियो निकल के आई। जितने भी वीडियो थी वो सब फ़ोन की थी। जी हाँ, सब फ़ोन कंट्रीज़ की थी, अमेरिका की थी, इंग्लैंड की थी, बड़े दूसरे देशों की थी, और बड़ी बड़ी गाड़ी के बारे में बता रहे थे। तो मुझे वहाँ ये तो पता चल गया कि जो ये साउंड आ रहा है कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ब्लोअर में कचरा है। लेकिन जैसे अब यार इंडिया में तो तकरीबन 70% जो मार्केट है उस पर मारुति सुजुकी का कब्जा है। जी हाँ गाइस, मारुति सुजुकी का कब्जा है। तो हमारे पास भी सीधी सी बात है भाई, मारुति कार है। लेकिन दोस्तों, मारुति के बारे में तो इंडिया में कोई बताने वाला था ही नहीं। काफ़ी मैंने वीडियो भी सर्च की, लोग आते बात करके चले जाते, लेकिन प्रैक्टिकली किसी ने नहीं बताया। तो ऐसे में मेरे मामा जी आ गए थे, मैंने उनसे अपनी प्रॉब्लम शेयर की। तो उन्होंने बताया बहुत छोटा सा फॉल्ट है, आप मुझे पेचकस ला के दो और मैं अभी 1 मिनट में इसको फिक्स करके दिखाता हूँ। तो गाइस, यदि आपके साथ भी कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम हो जाती है, आपकी कार का एसी भी एक्स्ट्रा नॉइज प्रोड्यूस करने लग जाता है, तो दोस्तों इस वीडियो को देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके सामने प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि जो कार का ब्लोअर होता है वो लेफ्ट हैंड साइड में होता है। जब आप कार के लेफ्ट हैंड साइड पे देखोगे तो डैशबोर्ड के नीचे आपको ब्लोअर मोटर मिल जाएगा। ये तकरीबन लेफ्ट हैंड साइड में ही होता है, चाहे कोई भी कार हो, आपको लेफ्ट हैंड साइड में मिल जाएगा। यदि कोई बाहर की कार है या फिर किसी अदर कंपनी की कार है तो कई केसेस में, कई कारों में जो है वो बोनट में भी मिलता है, जहाँ पर इंजन होता है कार का, आपको वहाँ पर भी मिल जाएगा। दोस्तों, आपको कुछ भी नहीं करना है। ब्लोअर मोटर को निकालने के लिए आपको सिर्फ 3 स्क्रू है, वो स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से आप निकाल लोगे, और सिंपल 3 स्क्रू को रिलीज करके आप ब्लोअर मोटर को बाहर निकाल लोगे। और दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको बता दूँ, जो ये एसी का ब्लोअर जो नॉइस करता है वो कचरे की वजह से करता है, डस्ट की वजह से करता है। कई बार क्या होता है कि धूल मिट्टी पता नहीं कैसे, या फिर कई बार रैट वगैरह, चूहे वगैरह गाड़ी के ब्लोअर में चले जाते हैं, जिससे कि गाड़ी का जो ब्लोअर है वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाता, घूम नहीं पाता, जिससे कि आपकी कार के अंदर वाइब्रेशन स्टार्ट हो जाती है और आप घबरा जाते हैं, जैसे मैं घबरा गया था। तो दोस्तों, कुछ भी नहीं, कई बार क्या होता है कि कार में जैसे मैट पे कुछ कचरा पड़ा होता है तो वो उड़ के इसमें चला जाता है, ब्लोअर में चला जाता है। और कई बार क्या होता है कि रैट वगैरह, चूहे वगैरह कार के ब्लोअर में घुस जाते हैं, और जब आप फ़ैन को ऑन कर पाते हैं, या फिर कई बार वो घुस तो जाते हैं लेकिन निकल नहीं पाते, जिससे कि जो आपका ब्लोअर है वो नॉइस प्रोड्यूस करने लग जाता है। जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पे कचरा फंसा हुआ है, और इस कचरे की वजह से जो एसी का ब्लोअर है वो साउंड प्रोड्यूस कर रहा था। दोस्तों, आपको कुछ भी नहीं करना है, बिल्कुल अच्छे से, बिल्कुल पूरी तरीके से ब्लोअर को साफ़ कर लेना है, और ब्लोअर को साफ़ करने के बाद उसे वापस से आप अपनी कार में फिट कर देना। जस्ट कुछ भी नहीं करना है। सो गाइस, आपको कुछ भी नहीं करना है। आपको जो 3 पेज आपने निकाले थे वैसे 3 पेज वापस से लगा देना है। आपको कार के जो बोर्ड है उसमें ब्लोअर मोटर को ऊपर की तरफ फिट करना है। उसके बाद आप उस हल्का सा प्रेशर करोगे तो जो आपकी ब्लोअर मोटर है वो वहाँ पर फिट हो जाएगी, अटक जाएगी। उसके बाद से आपको कुछ नहीं करना है। जो स्क्रू आपने जैसे निकाले थे उन स्क्रू को वैसे ही आपको फिक्स कर देना है, फिट कर देना है, टाइट कर देना है। उसके बाद जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वायर देख रहे हैं, क्लिप देख रहे हैं, उसको वापस से इंसर्ट कर देना है फीमेल कनेक्टर में। और उसके बाद जब आप अपनी कार के एसी को चलाओगे, फ़ैन को चलाओगे, तो आपको कोई भी नॉइस नहीं आएगी। जी हाँ गाइस, कोई भी नॉइस, कोई भी साउंड, कोई भी वाइब्रेशन आपकी कार में महसूस नहीं होगी। जैसे वो पहले चलती थी वैसे ही चलेगी। सो गाइस, इस तरीके से आप अपनी कार के नॉइस को जो है वो फिक्स कर सकते हैं, वाइब्रेशन को फिक्स कर सकते हैं। यदि आपके कार
कार का एसी या ब्लोअर कोई वाइब्रेशन कर रहा है या फिर कोई साउंड एक्स्ट्रा प्रोड्यूस कर रहा है तो आप उसे फिक्स कर सकते हैं। और गाइस इसके लिए आपको किसी भी मैकेनिक के पास जाने की आवश्यकता नहीं है, वो आपसे चार्ज करेगा, कोई भी चार्ज आपको देने की ज़रूरत नहीं है, आपको कुछ भी नहीं करना है, बस सिर्फ 3 स्क्रू को रिलीज़ करना है और कुछ भी आपको नहीं करना है। और बस आपको ब्लोअर साफ करना है, लगा देना। उसके बाद से आपकी कार जैसे पहले एसी चल रहा था वैसे ही चलेगा, ब्लोअर में कोई साउंड नहीं आएगा, कोई भी ब्लोअर आपका साउंड प्रोड्यूस नहीं करेगा। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। यदि दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।